हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से देव इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर। आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक चैलेंजर का 24 इंच का एलईडी टीवी है। प्रॉब्लम इसमें साउंड का है कि इस टीवी में हमारे साउंड नहीं आ रहा है। मैं आप लोगों को चेक कराता हूँ कि सबसे पहले इसकी वॉल्यूम देख सकते हैं, बॉस से जो है हमने फुल की हुई है वॉल्यूम। और रिमोट की बात करें तो इसके रिमोट से भी 100% इसकी वॉल्यूम हो रखी है, लेकिन फिर भी इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। अगर आप इसके स्पीकरों के पास थोड़ा सा कान लगाकर सुने तो आपको बहुत ही मामूली सा साउंड सुनाई देगा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ से आता है और किस चीज़ का प्रॉब्लम आता है। इसमें आईसी का प्रॉब्लम है, साउंड आईसी का, या फिर इसके स्पीकरों इसके जो स्पीकर्स हैं वो ख़राब हो चुके हैं। तो चलिए टीवी को ओपन करते हैं और देखते हैं कि प्रॉब्लम हमारा किस चीज़ का है। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी, तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें और वीडियो को स्किप ना करें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने टीवी का बैक कवर जो है ओपन कर चुका हूं और यहाँ मेरे पास दोनों स्पीकर हैं इस टीवी के। इस एक बार ही हम स्पीकरों का जो रेजिस्टेंस है वो मेजर कर लेते हैं मल्टीमीटर की सहायता से, और मेजर करने के बाद में देखते हैं कि हमारा जो स्पीकर है वो ओके है या नहीं। सबसे पहले आपको मल्टीमीटर को ओम्स रेंज पे सिलेक्ट करना है। ओम्स रेंज पे करने के बाद में यहाँ आपको कुछ रेजिस्टेंस मेजर करना होता है। रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए आप हमेशा स्पीकर के जो वायर्स हैं उनको सर्किट से बाहर निकाल लें। बाहर निकालने के बाद में अब रेजिस्टेंस इसका प्रॉपरली हमारे को मिलने लगेगा। आप लोग देख पा रहे हैं कि इसका रेजिस्टेंस जो है 220 से 230 ओम के लगभग में हमें शो कर रहा है। इसका साफ साफ मतलब है कि स्पीकर जो है हमारा खराब हो चुका है। इसका रेजिस्टेंस आपको स्पीकर के ऊपर देखने को मिल जाएगा, लगभग 8 ओम के लगभग में आपको रेजिस्टेंस मिलना चाहिए, लेकिन इसमें हमें 200 से 300 ओम के लगभग में रेजिस्टेंस दिख रहा है। इसका साफ मतलब है कि स्पीकर जो है हमारा खराब हो चुका है। दूसरा स्पीकर हम चेक करें, दूसरे स्पीकर में भी आप लोग देख सकते हैं हमें 50 से 60 ओम 70 ओम के लगभग में यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल रहा है, जो कि यह भी इस स्पीकर के खराब होने का हमें पूरा इंडिकेशन दे रहा है। तो हमें सबसे पहले करना क्या होगा, अपने स्पीकर को यहाँ पर हमें चेंज करके देखना होगा। स्पीकर को चेंज करने के बाद में ही हम मेन सर्किट पे काम कर सकते हैं। अगर स्पीकर चेंज करने से हमारा साउंड आ जाता है तो हमें सिर्फ स्पीकर चेंज करना है और हमारा टीवी जो है एकदम ओके हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर स्पीकर को ही चेंज करेंगे। तो चलिए दोस्तों, स्पीकर हमने यहाँ पर चेंज कर लिया है और चेंज करने के बाद में अब मैं यह सर्किट में लगाता हूँ। और सर्किट में लगाने के बाद एक बार ये आपको एवी कनेक्ट करके इसका ऑडियो वीडियो कनेक्ट करने के बाद में इसकी जो साउंड है वो एक बार चेक कर लेते हैं, इसमें जो है साउंड आया है या नहीं। आप लोग देख पा रहे हैं कि हमारा जो स्पीकर में साउंड आ चुका है, यानी कि हमारा जो सिर्फ स्पीकर का ही प्रॉब्लम था यहाँ पर। आप लोग देख पा रहे हैं कि टीवी जो है हमारा साउंड, इस केस में सिर्फ हमारा स्पीकर खराब था, जिसके कारण से हमारा साउंड यहाँ पर नहीं आ रहा था। अगर ऐसा भी आपके साथ भी कोई केस होता है तो आप सिंपली सबसे पहले स्पीकर ही आपको चेक करना है। बहुत बारी ऐसा भी होता है कि आपको स्पीकर में रेजिस्टेंस एकदम सही दिखाता है, यानी कि जितना आपको आपके स्पीकर पे शो हो रहा है 8 ओम के लगभग में, तो 8 से 10 ओम के लगभग में आपको रेजिस्टेंस शो करेगा, लेकिन उस केस में भी आपका स्पीकर खराब हो सकता है। होता क्या है कि स्पीकर के अंदर एक कॉइल लगी होती है, जिसके जल जाने के कारण से आपको रेजिस्टेंस भी मेजर होगा, जिससे कि आपको लगेगा कि आपका स्पीकर एकदम ओके है, लेकिन स्पीकर की कॉइल जल जाने के कारण से यह स्पीकर साउंड नहीं करेगा और हमारा जो टीवी में बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा, जिसके कारण से पिक्चर देखने में कोई आनंद भी नहीं आएगा।
तो दोस्तों आशा करता हूँ यह जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को एक लाइक शेयर जरूर कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए, ताकि आपको ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।